दोस्तों पिल्ला लेने से पहले ये जान ले। नंबर 1, डुप्लीकेट पपी। दोस्तों आजकल लोग डुप्लीकेट पपी काफी ज्यादा बेचने लगे हैं। आज से 2 महीने पहले मैंने भी एक रोटविलर पपी लिया, लेकिन वह पूरा ही डुप्लीकेट निकला। नंबर 2, कोट। दोस्तों आजकल सेलर लॉन्ग कोट, शॉर्ट कोट और मीडियम कोट कहकर पपी आपको बेच देते हैं, लेकिन जैसा ही वो कुछ बड़ा होता है तो आपको पता लगता है ये तो एक मिक्स डॉग ब्रीड है। नंबर 3, हेल्थ। दोस्तों पिल्ला लेने से पहले उसकी हेल्थ भी चेक करा कर लें, क्योंकि पिल्ला बेचने वाले लोग कई बार हमें बीमार पिल्ला बेच जाते हैं, जिससे हमारा टाइम और पैसा दोनों ही बर्बाद